अम्मानित्वं मदम्बित्वं अहिंसा शांतिरार्जवम् आचार्योपासनं शौचं स्थैर्यं आत्मविनिग्रहः इन्द्रियार्थेषु वैराग्यम् अनहंकार एव च जन्म मृत्यु जरा व्याधि दुःख दोषानुदर्शनम् असक्तिर अनभिष्वंगः पुत्र दार गृह आदिषु नित्यं च समचित्तत्वं इष्टानिष्टोपपत्तिषु मयि चानन्य योगेन भक्ति अव्याभिचारिणी विविक्त देशे सेवित्वं अरतिर्जन संसदि अध्यात्म ज्ञान नित्यत्वं तत्वज्ञानार्थ दर्शनम् एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानम् यततोऽन्यथा। सो हियर लॉर्ड इज सेइंग ह्यूमिलिटी प्राइडलेसनेस नॉन वायलेंस टॉलरेंस सिंप्लिसिटी अप्रोचिंग अ बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर क्लीनलीनेस steadiness, self-control, renunciation of the objects of sense gratification, absence of false ego, the perception of the evil of birth, death, old age and disease, detachment, freedom from entanglement with children, wife, home and the rest, even-mindedness and pleasant and unpleasant, amid pleasant and unpleasant events, constant and unalloyed devotion to me, aspiring to live in a solitary place, detachment from the general mass of people, accepting the importance of self-realization and philosophical search for the absolute truth. All these I declare to be knowledge. And besides this, whatever there may be is ignorance. So the Lord is declaring these points. Yeah, it is all on the screen. As knowledge and rest everything as ignorance. So as I told you, what is knowledge and what is information? Yes, somebody would like to revise and remind the entire team what is difference between knowledge, information and knowledge. Yes. Last time we had a discussion, so somebody can, yes, try to explain. Yes, the participants, somebody would like to explain or... Don't worry, I'll make sure you all are attending. Sometimes, you know, devotees are very smart. They put on audio and they are just roaming here and there. Don't worry, I'll catch you. if somebody is roaming, you have to come back to the class. Yes. What is the difference between knowledge and information? We discussed it last time. I can speak for the group if you allow. No. Let the participants speak. Where are they? They have to. I think last time Prabhu answered the question, and I know there just are. Even they can try. Somebody can try. You can call out some names, Prabhuji. Yes. we can say what? Anyways, yeah, there are so many devotees, but all are in coded names, you know. Yes, anybody? Okay, anyways, I'll answer and then maybe you will Mataji get it. Mataji is trying. Yes. Mataji, yes, please. Hare Krishna Prabhu. From what I recall, information is any piece of information, suchana, mm-hmm. which we keep for ourselves. And when we act upon it, that mm-hmm. takes us somewhere, that becomes knowledge. Very good. I'm very happy that you are sincerely making notes, you know, and Krishna will bless you, you know, with all this, and your words will make impact in the lives of people. And this is a quality and qualification of a true hearer, that, you know, he makes notes, he tries to apply, and this is actually knowledge. When you just attend a class, it is information. When you sincerely do it, Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur used to say about Prabhupada, that he will create revolution because he is hearing, assimilating, noting and trying to apply and then preach. So that is true process of knowledge. When you note it down, when you speak to others, you know, ultimately, gradually you also get involved. Just like you distribute rose flowers to others, then you know you will have fragrance in your hand also. So yes, thank you. Thank you very much. I know when somebody answers in Zoom, especially, we feel very nice. Okay,
we are also vyaktavadis. When we see vyaktis, then we also get energy. If there is everything avyaktavad, then it is very easy for me. Then it is just like, you know, become avyakta, nicely sleep and give a casual class. Yeah, and you know. So yes, we should. Zoom does not mean you become impersonal. You should be personal. Let us use the bandwidth. Okay, thank you very much. Thank you very much. So, information is something that you read, that you hear, that you analyze. It's all information. But what is knowledge? Knowledge is a process. Knowledge is a process from where you take the information and change your desire and divert your desire back to Krishna's desire, the desire of the Lord. When you do that, that process is called a knowledge. That awakening is called knowledge. That is why Krishna is saying, these all things I list as knowledge, the rest I declare as ignorance. Because rest, whatever you acquire, understand, think, is all useless. You're completely useless. So last time we saw humility, amanitam. What is humility? What is pridelessness? And what is non-violence? What is tolerance? And what is arjavam, simplicity? So yes, there are 5 points we discussed. Somebody would like to tell me what is humility? Just 1 or 2 minutes. What is humility? I remember the example you took, yes. Example yes. of the salt, that was like, strike to me pretty well. That the salt is there, nobody cares. If it is missing, something is missing, everybody will know that. If it is too much, then also you know that it is there. So generally, this salt example is very well assimilated by managers. Because Ramchandra is saying, you have everything, but you're not proud of it. So when managers, you know, they do service. So when they do service, they realize it is a thankless task. And nobody cares about you after it is done. Your seva is done. You're doing your best without taking credit. Very good. Amanina manadena kirtaniya sadahari. Trinadapi sunichena. Give respect to everybody. You know, and don't expect. You know, because your nature is to give respect. If respect comes, that's okay. But your nature is to give respect. Very good, very good. Yes, somebody would like to give light on pridelessness. Adambhitvam. What is pridelessness? Yes. Pridelessness, adamba, means sometimes we are intoxicated with our achievements, you know. And then we boast on it. So this is called pride. But when you realize that all that I have, it does not belong to me. It belongs to the Lord. Just like, you know, now I'm speaking. This vacha shakti is not my shakti. It is Krishna's shakti given to me for some time. And it will be taken back. It will be removed also. But in meanwhile, when I'm given this shakti, I have two options. I can either speak about Krishna, glorify Him, or I can speak mundane things. So when I choose to speak about Krishna, it purifies me. And when I choose to speak about mundane things, it binds me. Karma bandhana. So now, what if I choose for Krishna, then Krishna will give me more in this direction. And if I choose to speak about mundane things, He'll retract and give me an animal species so that I can't speak. Very simple. He rewards according to your desire. So what is knowledge? Is to be prideless. Yeah, know that this all belongs to Krishna. If somebody is beautiful, you should not think, I am beautiful. You should think that this is Krishna's beauty which has come to me. Right? Mama teja amsha sambhavaha. Krishna says in the 10th chapter of Vibhuti, He says that this all is nothing but the spark of my splendor. It's spark of my splendor, you know, that is there. What all these vibhutis you see, all these special things, just a spark of my splendor. So pridelessness. Third is non-violence. Yes.
non-violence, we had a nice understanding. Yes, somebody would like to say, अरे हमने हिंदी में क्लास दिया था ना लास्ट टाइम. यस प्रभु अभी याद आया, हमने हिंदी में. तो क्या करना, हिंदी में रखना है इंग्लिश में रखना है, भूल गया. आपकी मर्जी है प्रभु. डिवोटी सब लोग पैसे. हाँ रामचंद्र प्रभु बोले थे हिंदी में देना, उससे अच्छा हिंदी हिंदी बोलना है. हिंदी हाँ चलो चलो हिंदी हिंदी. मैं भूल ही गया, मैं बोला ये कहा कुछ तो था जो मैं ये वर्ड यूज नहीं किया था. ठीक है, तो अदम भित्तम यानी नॉन वायलेंस कौन बताएगा? अहिंसा क्या है? किसी को हम बोलते हैं मत मारो, ये हिंसा है. तो मैंने आपको समझाया था कि ये हिंसा है कि नहीं है, क्या है ये हिंसा, डिफाइन किया था. यस आपको थोड़ा याद हो, आपने बताया था कि deliberately किसी की एग्जिस्टेंस को ऑब्स्ट्रक्ट करना, जैसे किसी जीव को मार दिया तो उसे दोबारा जन्म लेना पड़ेगा अपना वो लाइफ को पूरा करने के लिए. परफेक्ट परफेक्ट, जोरदार तालियां गोपाल गोविंद हो गया. आई एम हैप्पी बेस्ट अटेंटिव हियरिंग, वेरी गुड. यू आर आल्सो ब्लेस्ड टू द सेम थिंग, गुड. तो हिंसा का मतलब है कि जब आप किसी को उसके आध्यात्मिक प्रगति से रोकते हो उसको हिंसा कहते हैं. स्पेशली जब हम किसी की जीव हत्या करते हैं तो उसका जो उस लाइफ का जो स्पैन था जिससे उसका प्यूरिफिकेशन होके वो अगले योनि में जाएगा वो आपने कट कर दिया, तो इसलिए उसको तो वो जन्म वापस लेना पड़ेगा, लेकिन आपने कट किया इसलिए उसका अपराध और पाप आपको भी लगेगा, इसलिए जीव हिंसा नहीं करना चाहिए. वेरी गुड. और हमने फिर देखा था टॉलरेंस, शांति. यस टॉलरेंस यानी शांति. कौन बताएगा? टॉलरेंस यानी क्षमा, शांति दिया हुआ शांति. यस आपने तितिक्षवा करने का वाला बताया था भागवतम से. तितिक्षवा कारुणिका सुहृद सर्वदेहिना अजात शत्रव शांता साधव साधु भूषण. हाँ ये वर्ष उस दिन याद नहीं आया, आज आ गया पता नहीं सब. उस दिन याद आ रहा था. सो एक साधु था, साधु वो जब ये कैसे टॉलरेट करना है, लास्ट टाइम भी लाइक रामचंद्र को ने क्वेश्चन पूछा तो मैंने इसको एलाबोरेट भी किया था. टॉलरेंस का मतलब ये नहीं है कि आपके साथ कोई कुछ का धक्का मार के चले जाए, आप चुपचाप सुन रहे हैं, या कोई आपको ट्रबल कर रहा है तो आप कंप्लेंट नहीं कर रहे, ऐसा नहीं. ये सब टॉलरेंस नहीं है. टॉलरेंस मतलब आपके जो धर्म आप कर रहे हैं, आपका जो धर्म है उसको करने में यदि कोई कठिनाई भी आए तो उसे आपको लेके चलना चाहिए, वहां से भागना नहीं चाहिए. टॉलरेट करो, उस चीज को टॉलरेट करो, अन्यथा टॉलरेट मत करो. ये नहीं कि आप रास्ते से जा रहे आपकी गाड़ी को ठोक दिया और आप स्माइल कर रहे हैं, हरी बोल प्रभु वेरी गुड और एक बार. ऐसा नहीं है. टॉलरेट जब आपका जो धर्म है उसमें टॉलरेट करो. लाइक प्रभुपाद लिखते ना वो फिफ्थ चैप्टर सेकंड चैप्टर में मात्रा स्पर्शास्तु कौनते के परपोर्ट में लिखते हैं कि कभी कभी गर्मियों के सीजन में माताएं किचन में खाना बनाती तो पसीना आता है लेकिन, और बहुत गर्मी होता है अनबेरेबल होता है, येट दे कुक. इसलिए जब बेटे का धर्म आता है कि माता पिता को संभालना तो ही शुड टेक केयर टिल द फैग एंड ऑफ लाइफ, देन ही शुड टॉलरेट ऑल देयर. कभी कभी बूढ़े हो जाते माता पिता तो कुछ ऐसा चाइल्डी जैसा बोल देते हैं, ऐसा कुछ कर देंगे जो आपको मतलब हेडेक हो जाएगा, बट दैट टाइम यू शुड नॉट सी इट एज हेडेक, यू शुड सी दैट दिस इज माय धर्म. तो दैट इज कॉल्ड टॉलरेंस. तो आप अपना धर्म करते वक्त जो भी समस्याएं आए कठिनाई आए वो करें. एक बार एक साधु था, वो साधु क्या कहते उसको नहाने गया था नदी में, नहाने गया तो ऐसा वो गंगा या जल लेके हम लोग सूर्य को अर्घ्य डालते हैं, वो रूल है 3 बार डालना होता है, और जो संध्या का अगर कोई अर्घ्य डालता है तो सूर्य नारायण उसको पर्सनली अपना तेज भी देते हैं, इसलिए जो व्यक्ति ऐसा काम करता है तेजस्वी हो जाता है. तो इसलिए आप देखिएगा जनरली जितने भी मतलब ऐसे पुजारी टाइप लोग होते हैं उनके चेहरे पे अलग ग्लो होता है, तेज होता है बिकॉज ऑफ सूर्य नारायण. तो ये साधु ने अपना वो पानी लिया और डालने लगे, त्वदीय मस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पितः, और ऐसा
कर रहे थे तो उसमें ना पानी के साथ एक बिच्छू आ गया और वो बिच्छू डंक मारा तो देखा अरे बिच्छू है तो गिर गया वापिस पानी में, तो उसको वापिस निकालने को गए, वो जो गिर गया था उसको वापिस निकाला, उसने वापिस डंक मारा, फिर उसने वापिस ट्राई किया निकालने का, फिर वापिस डंक मारा और लास्ट में समा उसको नदी के बाहर जमीन पे फेंक दिया। तो उसको कुछ लोगों ने पूछा अरे क्यों कर रहे हो आप ये, डंक मारता है वो बिच्छू है उसका, तो बोले देखो बिच्छू ने अपना धर्म नहीं छोड़ा तो मैंने भी अपना धर्म क्यों छोड़ना चाहिए, बिच्छू का धर्म है डंक मारना, अब मेरा धर्म है दया दिखाना। तो इसलिए जो साधु है ये अपना धर्म नहीं छोड़ेगा, वैसे ही कोई स्त्री है उसने अपना धर्म नहीं छोड़ना है, किसी पति ने अपना धर्म नहीं छोड़ना है, किसी माता ने अपना धर्म नहीं छोड़ना है, किसी बच्चे ने अपना धर्म नहीं छोड़ना है, राजा ने अपना धर्म नहीं छोड़ना है। तो इन धर्मों को करते हुए जो तकलीफें आए उन्हें स्वीकार करो। आप राजा हो तो प्रजा के कंप्लेंट सुनो, उधर आप ये नहीं कर सकते कि नहीं नहीं मैं नहीं सुनूंगा, आई कांट टॉल, नो यू हैव टू टॉल, डेड स्टॉल, शांति। फिर आर्जवम सिंप्लिसिटी, हमने सिंप्लिसिटी देखा तो इसमें तो प्रभुपाद परपट में लिखते हैं कि अ डिवोटी सो सिंपल कि अपने आप वो अपने अपने ही जो फ्लॉज हैं या अपने ही जो कमियां हैं वो दूसरों को बता देता है। हाँ इसलिए उसको मर्सी भी मिलता है, ये हमने देखा। अब आता है आचार्य उपासनम। आचार्य उपासनम मतलब अप्रोचिंग अ बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर। तो देखिए गूगल है ना, गूगल इसमें आप जो टाइप करिए सब मिल जाएगा, तो एक तरह से वो आपको गुरु हुआ। गूगल में आप जो टाइप करिए, आप लिखिए कि मेरे को सरदर्द का दवाई चाहिए, वो भी आ जाएगा। 5 प्रकार की दवाइयां, 10 प्रकार की कंपनियां, उनकी रेटिंग्स, उनका कॉस्ट, आपको जो चाहिए गूगल दे देगा, उनका शॉप का लोकेशन भी आपको दे देगा, उनके कॉन्टेक्ट नंबर्स भी आपको दे देगा। अब बताइए, इतना तो नॉर्मल ह्यूमन नहीं दे सकता, लेकिन गूगल दे देता है, तो फिर गुरु की क्या जरूरत है? यस प्लीज समबड़ी, इन्फॉर्मेशन है, गूगल इज गिविंग यस इन्फॉर्मेशन। नहीं प्रभु जी, अभी आपको नहीं देना है, अब आपको जवाब नहीं देना है, अब मैं इन अव्यक्तवादियों को जगाना चाहता हूँ। क्योंकि गूगल जो है वो सब आंसर नहीं दे सकता है, कुछ आंसर सब आंसर नहीं, जैसे जैसे कौन से आंसर्स नहीं दे सकता है गूगल? जैसे कुछ भी स्पिरिचुअल रिलेटेड या कोई मतलब जैसे नहीं, अगर आप, अगर आप प्रभु जी, गौरव प्रभु, अगर आप स्पिरिचुअल टाइप भी करते हैं, हु इज कृष्णा, तो जो भी कृष्णा रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सारा आ जाता है इसमें, krishna.com आ जाएगा, कोई और परंपरा का krishna.com भी आ जाएगा, ये सब आ जाएगा आपको आने के लिए, तो सब आ जाएगा, आए तो आप भी जानते हैं। लेकिन वो हर बार जरूरी नहीं है कि वो सही हो। नहीं नहीं नहीं, वो मैं समझ गया कि वो तो एक सही इंफॉर्मेशन भी देगा और गलत भी देगा, मतलब जो जो लग रहा है कि वो है उसको जो मिला सर्चेज में डाल दिया। यस फिर भी व्हाई इट इज मेंशन दैट यू हैव टू अप्रोच अ स्पिरिचुअल मास्टर, एक गुरु की, एक गुरु का आप अप्रोच करो और शरणागति लो, ये क्यों बताया गया है? एज अ प्रोसेस ऑफ नॉलेज, अगर आप नहीं लेते हो तो यू आर इन इग्नोरेंस, ये भी कहा है भगवान। यस ये बहुत बहुत सटल सब्जेक्ट मैटर है, कई बार लोग इस छोटे चीज को नहीं समझ पाते, इसका बात का बतंगड़ बना के अनेक अनेक सिस्टम्स बना लेते हैं जो मतलब यू नो एडवांसमेंट के लेवल के नहीं है, इसलिए मैं इसको आप लोगों से खरीदना चाहता हूँ। और हमारे रामचंद्रपुर, हाँ यस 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 प्लीज, क्योंकि गुरु को एक्सपीरियंस होता है, वो भगवान से कनेक्टेड होते हैं, तो इसलिए हमको गुरु की शरण में जाना चाहिए, क्योंकि हमें वहां से सही नॉलेज पता लगती है। वेरी गुड, कृष्ण कहते हैं तद विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम् ज्ञानिनः तत्वदर्शिनः। अरे वो तत्वदर्शी है, उसने अपने लाइफ में उस दर्शन शास्त्र को जिया है, या वो अपने गुरु की आज्ञा पे जी रहा है, यानी ही इज अहेड ऑफ अस। गुरु मतलब वो आपसे 10 कदम आगे होना चाहिए। आप कुएं में गिरे हैं, वेल में गिरे हैं, अभी यूएस में तो वेल्स है नहीं, लेकिन
लेट अस से वेल में गिरे हैं, तो आपको रस, वो तो ऊपर होना चाहिए ना, जो वेल के बाहर है वो बचाएगा, जो जो खुद डूब रहे हैं वो कैसे बचाएंगे? तो गूगल या कोई भी सर्च इंजन, इसका काम ये है कि वो आपको जो भी उसके पास कलेक्शन है वो आपको दे देगा, उसमें जो मेजॉरिटी हिट्स हैं उनको ऊपर लाके दे देगा, और आप पैसा दोगे तो आपके साइट को हिट मार के उसको भी ऊपर ला देगा, उसका कोई वो बिका हुआ है उसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन और उसके पास अथॉरिटी नहीं है कि बोनाफाइड कौन है, नहीं है, वो एक न्यूट्रल सर्च इंजिन है। लेकिन जो गुरु हैं ये, इनके पास जब आप जाते हो तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग जो आपके साथ होता है वो है कि भगवान की कृपा टप करके आपके ऊपर आती है। अब गुरु ने ज्ञान अभी तक दिया है नहीं दिया है, आपने अप्लाई किया है नहीं किया है, ये सब सेकेंडरी है, ये सब गौण है। हाँ, लेकिन अगर आपने केवल गुरु को शरणागति करने का मन में ठान लिया, देयर इटसेल्फ यू गेट स्टार्ट गेटिंग द मर्सी ऑफ द लॉर्ड। भगवान की कृपा आपके ऊपर धब्बा धब धबा धब धबा धब गिरने लगती है। ये साइंस बहुत कम लोगों को मालूम है। गुरु रांग्री पद ने ततः किम ततः किम ततः किम ततः किम। शंकराचार्य कहते हैं कि अरे कहां तू, तेरे दिमाग से क्या कर लेगा, क्या धन तेरे को कहां धन ले जाएगा, तुम्हें कुछ नहीं होने वाला है। इसलिए अगर तुम्हें थोड़ा भी बुद्धि है तो गुरु के शरण जाओ और वहां से सीखो। ऑब्वियसली हम लोग कई बार वो भी होते हैं डिसअपॉइंटेड कि कई लोग ऐसे दिखते हैं गुरु जैसे लेकिन वो फ्रॉड होते हैं, दैट्स ओके, कलयुग है, फ्रॉड होंगे। क्या हम बाजार में सब्जी खरीदने जाते हैं तो हमेशा अच्छा सब्जी थोड़ी मिलता है, कई बार रॉटन सब्जी होती है, कई बार वहां का तो मुझे मालूम नहीं, वहां तो बर्फ ही गिर रहा है आपके, यूएस में तो सब फ्रेश होगा 10-10 साल से, लेकिन यहाँ हमारे जो भारत भूमि में वी ऑलवेज ईट फ्रेश, बिकॉज अगर दो दिन नहीं हुआ तो यहाँ का टेम्परेचर क्लाइमेट उसको खराब कर देता है। टमाटर को आज लाए तो आज ही काटना पड़ेगा, सिर्फ आलू है जो ज्यादा देर रहता है, लेकिन अदर देन दैट एवरीथिंग यू हैव टू हैव फ्रेश। तो आप जाओगे तो नेचुरल दुकान वाला चाहेगा कि आप सड़ा हुआ लेके जाओ ताकि उसका माल बिके, लेकिन आपको स्मार्ट होना है, आपको निकाल के देखना है, बोला नया आंटी ये वाला चाहिए गोभी, ये वाला गोभी चाहिए। तो आपको भी उन गुरु से सीखना है, कुछ लोगों से, कि सही का और गलत का फर्क क्या है, और उधर से आपको सही। लेकिन शरणागति ही नहीं लीजिएगा तो द इम्पोर्ट्स ऑफ स्पिरिचुअलिटी विल नॉट एंटर इन टू यू, दैट इज द पॉइंट। प्रभात बोलते ना, सो वन शुड अप्रोच अ स्पिरिचुअल मास्टर एंड डिलीवर वन सेल्फ। प्रभात बहुत स्मार्ट थे, प्रभात खुद स्पिरिचुअल मास्टर थे और बोलते थे अप्रोच अ बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर। अब उधर जब प्रभात अमेरिका में प्रीचिंग कर रहे थे और कोई तो था ही नहीं, तो नेचुरली प्रभात इज अ स्पिरिचुअल मास्टर। तो प्रभात ना हम्बल थे, कोई नहीं बोलते थे अप्रोच मी, बोलते अप्रोच अ बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर। The best of the spiritual masters is on the planet walking in front of you. आपको क्या चाहिए? तो गुरु तत्व जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे हमें हमारे जीवन में खाना चाहिए, हवा चाहिए, पानी चाहिए, रहने को घर चाहिए, पहनने को कपड़े चाहिए, आमदनी चाहिए, कुछ इनकम चाहिए, ये सब हमें अपने आप को स्टेबल रखने के लिए अगर चाहिए तो स्पिरिचुअल एडवांसमेंट के लिए और भगवान की कृपा के लिए गुरु चाहिए। और इसलिए भगवान कहते हैं परिप्रश्नेन सेवया, तुम उधर जाके सिर्फ ये नहीं, ओ हे फोटो लगा दिया नाउ ही इज माय गुरु, मोबाइल के इसमें लगा दिया या व्हाट्सएप के डीपी में लगा दिया, नो ही इज माय, नो यू हैव टू टेक शेल्टर। और याद है मैंने आपको दाशरथी का स्टोरी बताया था, आप ही सबको बताया था, डिड आई स्पीक अबाउट दाशरथी टू ऑल ऑफ यू? नो, I will tell you a story of Dasharathi, a South Indian scholar. जो श्रीपाद रामानुजाचार्य थे, देखो गुरु गुरु और भगवान में क्या फर्क है? गुरु को भगवान से बड़ा माना गया है, ऑब्वियसली तत्व में भगवान हैं, परंतु गुरु को भगवान से बड़ा माना गया आध्यात्मिक दृष्टिकोण से। कौन बताएगा? फिर मैं दाशरथी की स्टोरी में आऊंगा। यस,
देखिए मैं नाम तो ले सकता हूँ पर नाम लेने में ना अच्छा नहीं लगता, देखो बायस्ड है, मेरा नाम ले लिया उसका नाम नहीं लिया, इसलिए मैं फिर बोलता नहीं इसलिए। और मेरा तो एक ही दोस्त है, वो मेरा हिप्पी दोस्त है, वो लास्ट में प्रकट होता है, तो उसको तो मतलब मैं कुछ कर नहीं सकता। हाँ वो बेचारा लास्ट में बाल काट के आ गया है ना, तो इसलिए वो बेचारा प्रकट नहीं होता जल्दी। यस, कोई भी बताइए कि गुरु और भगवान में गुरु को बड़ा माना गया है, क्यों? वो कौन सा चीज है जो गुरु कर सकते हैं लेकिन भगवान नहीं, इसलिए गुरु को बड़ा माना गया है? हरे कृष्ण प्रभु जी। यस, नाम बोलिएगा। हाँ, धनंजय कृष्ण। हाँ यस प्रभु बोलिए। हाँ प्रभु जी, अगर हम अगर कुछ गलती करते हैं, गुरु को भगवान से बड़ा इसलिए माना गया कि अगर कुछ जो अगर हम गलती करते हैं मतलब गुरु माफ कर सकते, मतलब ये कर सकते हैं, और अगर मतलब गुरु मतलब कुछ अपराध किया तो गुरु भगवान माफ कर देंगे, गुरु नहीं माफ कर सकते हैं, तो इसलिए नहीं, कभी कभी गुरु भी माफ कर देते हैं, भगवान भी कभी कभी माफ करते हैं, कभी कभी धुलाई भगवान भी करते हैं, गुरु भी करते हैं। लेकिन एक खासियत है गुरु में, एक खासियत है। प्रभु जी मैं ट्राई करूं? यस प्लीज। गुरु जो है वो हमको भगवान से मिला सकते हैं, तो इसलिए हम गुरु को भगवान से बड़ा मानते हैं। ठीक है, ये तो हो गया उनका अचीवमेंट प्रोसेस पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा मैं आपको बताता हूँ, ज्यादा खींचूंगा नहीं, क्योंकि मेरे दाशरथ का स्टोरी बताता हूँ। प्रभु जी कैन आई ट्राई? यस प्लीज ट्राई, आपके ट्राई में मर्सी है, याद रखना। सी इट इज नॉट इम्पोर्टेंट इन कृष्ण कॉन्शियस, इट इज नॉट एट ऑल इम्पोर्टेंट दैट यू हैव टू बी परफेक्ट, यू हैव टू बी सिंसियर, यू हैव टू बी अटेम्प्टिंग, एंड कृष्ण बिकम सो हैप्पी, लुक they have given wrong answers but they have given something, you know. Krishna becomes very happy, bahut khush ho jate bhagwan, yes wo bahut khush hote hain. So aap log try kariye, there is no harm. Main yahan koi viva nahi le raha hu engineering ka, mujhe aaj bhi aaj school colleges mein viva hota tha to hum wahi answer gol gol ghumate the, and yes the triode should be in the diode, yeah, and then yeah currents, yeah current flow. Teacher bolta abhi kuch nahi aata tere ko, ghar ja. सिर्फ तूने हंसा दिया इसलिए वो पास करके भेज देता था। हमारे इंडिया में जितने भी स्कूल के बच्चे हैं उसमें 50% बच्चे बिना पढ़ाई के पास होते हैं, यू नो व्हाई? बिकॉज़ दे हैव कॉमन सेंस। वो पेपर में जाके लिखते हैं, मैडम मेरे घर में बहुत गरीबी है और प्लीज आप मेरे घर का समस्या समझिए, मैं फेल हो गया तो पापा मारेंगे, तो प्लीज आप मुझे पास कर दीजिए, ऐसा वो पेपर में लिख के आता है, बेचारे मैडम उसको पास कर देती है। तो यू डोंट हैव टू ना, कभी कभी भगवान को इतना तो लिख दो कि क्या करे प्रभु, ये एग्जाम जबरदस्ती लिखवा रहे। तो यस वेरी गुड, यस समबडी, यस प्लीज ट्राई गुरु और कृष्ण के बीच। प्रभु जी एक कहावत नहीं दोहा है कि गुरु गोविंद दो खड़े काकू लागे पार, बलिहारी जाऊं गुरु के जिन गोविंदियो दिखाए, right. इसलिए गुरु का बहुत महत्व है। वेरी गुड। ये अभी माता जी इधर और एक माता जी हैं, क्या नाम इनका, पूनम माता जी, ममता माता जी, दोनों ने जो आंसर दिया है वो ऑलमोस्ट सेम सिंक में है। वेरी गुड, माता जी ने एक कोट भी किया है। इनफैक्ट गुरु ग्रंथ साहिब जो है उसमें गुरु की महिमा को इतना स्पेशली लिखा है कि वो पढ़ लेंगे तो आपको ऐसा यू विल फॉल इन लव विद स्पिरिचुअल मास्टर। तो अब मैं आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में आता हूँ। देखिए आप जब भगवान के पास जाके बोलते हैं विग्रह रूप में या प्रेयर्स रूप में आता है, बोलते हैं कि मैंने ये गलती किया वो गलती किया, तो भगवान क्या करते हैं, वो सुनते हैं और वो जो करते हैं कुछ पता नहीं। वो तो कुछ सामने तो आए नहीं, लेकिन जब आप गुरु को जाके बोलते हो कि मैंने ये पाप किया ये गलती किया, तो गुरु पहले कान पकड़ते, इधर आओ, कौन हु टोल्ड यू दिस, कौन सिखाया, चलो फर्स्ट गो एंड आस्क फॉरगिवनेस, जाओ चेंज योर सेल्फ। तो गुरु इस अर्थ लेवल पे हमारे धरातल पे इज पर्सनली देयर एज द मैनिफेस्टेशन ऑफ द लॉर्ड, भगवान के मैनिफेस्टेड रूप में गुरु होते हैं, इसलिए गुरु हमेशा व्यक्ति के रूप में होना चाहिए। अगर हमारे गुरु अगर गुरु भगवत धाम चले जाए, नित्य लीला में प्रविष्ट भी हो जाए, तभी भी हमें किसी ऐसे एडवांस डिवोटी से बात करते रहना चाहिए, गाइडेंस लेते रहना चाहिए, जिससे हमारी आगे की समझ बढ़ते रहे।
लेकिन अगर हम ये नहीं करेंगे तो जो मर्सी है वो खत्म हो जाता है, इंडिविजुअल जो मर्सी है वो खत्म हो जाता है, हमारा कनेक्शन टूट जाता है। तो जो गुरु हैं ये आपको कान पकड़ सकते हैं। तो हमें जैसे कोई पत्नी है तो उनको बाहर जाने की जरूरत नहीं है, फॉर देम द हस्बैंड इटसेल्फ इज गुरु, एंड ऑब्वियसली हस्बैंड भी उतना एडवांस्ड होना चाहिए, उतना भी एडवांस्ड नहीं है तो एटलीस्ट ही शुड बी इन गाइडेंस विद अदर डिवोटीज, तब वो अपने आप फिर पत्नी को कहीं जाने की जरूरत नहीं वर्णाश्रम में, शी जस्ट हैज टू पुट ऑल द ब्ला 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 ऑन द हस्बैंड, दैट्स इट। हस्बैंड गुरु है और पति दोनों संभाल लेगा, दोनों के बीच में बैलेंस करेगा। पति जो है उसको गुरु के शरणागति जाके आदेश लेना चाहिए, दिस इज हाउ इट वर्क्स। अब दाशरथी जो थे ये श्रीपाद रामानुजाचार्य के डिसाइपल थे, और श्रीपाद रामानुजाचार्य ही वॉज वेरी फेमस, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट स्कॉलर्स एंड ग्रेटेस्ट डिवोटीज, उनका उनकी कमेंट्रीज ऑन वेदांत सूत्र, हिज कमेंट्रीज ऑन भगवद गीता, ओह ऑसम ऑसम, आंखों से आंसू आ जाएगा। भक्ति का तो उन्होंने हाइट पे लेके गए सब कुछ। हाँ वो तो बहुत अच्छा कहते हैं, वो कहते हैं कि एनीवेज उस पे जाऊंगा तो विल गो इंटर रामानुजाचार्य वर्ल्ड, सो लेट अस कम बैक टू दाशरथी। तो रामानुजाचार्य जब एक बार मठ में थे श्रीरंगम में, तो वहां पे दाशरथी भगवदगीता अध्ययन कर रहे थे, और वो वर्ष आया, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। तो कहते हैं कि सर्वधर्मान परित्यज्य, सभी धर्मों का त्याग कर दो, मामेकं शरणं व्रज, मुझे मेरे शरण आओ, अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः, मैं तुम्हारे सारे जो पाप है उसको माफ कर दूंगा। अब इसमें धर्म मतलब हिंदू मुस्लिम वगैरह नहीं, धर्म मतलब जो आपके कर्तव्य हैं वो धर्म बन जाते हैं, कर्तव्य बनते हैं कर्म, कर्म बनता है धर्म, ठीक है। अब ये धर्म को आप छोड़ दो। अब दाशरथी जो थे, दाशरथी इनको बोला कि ये व्हाट इट रियली मींस टू लीव योर धर्म, आई मीन टू से एवरीबडी फॉलोज देयर धर्म ओनली ना, और हम भगवान का नाम लेते, तो एक्चुअली क्या छोड़ना है, तो आप में से कोई बताएगा क्या छोड़ना है? What does this verse mean when Krishna saying sarva dharman parityajya? Yes, chhodna kya hai? Sab jo ahankar aur ahankar nahi, dharm ko parityag ki baat ho rahi hai na, ahankar no vices to mata ji, aap dharm ka matlab hua jaise aap kisi ki wife hain to patni dharm ho gaya aapka, aap usko follow kar rahe hain, yahan bhagwan keh rahe ho dharm hi chhod do, अहंकार छोड़ना हो तो बाकी क्वालिटीज हो गए, यहाँ धर्म छोड़ने की बात होगी। दाशरथी को भी क्वेश्चन आया जैसे आप लोग सोच रहे हैं। हरे कृष्ण प्रभु जी। यस यस प्रभु जी, जो चीजें भक्ति के लिए प्रतिकूल हैं उन्हें छोड़ना है, जो चीजें भक्ति के लिए प्रतिकूल हैं वो छोड़ना है, जो अनुकूल है उसे लेना है, ये तो बहुत अच्छा, ये भी बहुत सही है, ये भी आपने बहुत सही कहा। तो अब देखिए दाशरथी की स्टोरी से आपको पता चलेगा, दाशरथी गए श्रीपाद रामानुजाचार्य के पास, दंडवत महाराज आडियन रामानुजदासन, और उन्होंने बोला कि गुरुदेव ये क्वेश्चन है और इसका आंसर मुझे नहीं मालूम। बोले क्या? बोले सर्वधर्मान परित्यज्य जो है ना मुझे समझ में नहीं। तो गुरु कौन होते याद रखना, सिर्फ फिलॉसफी बड़बड़ करके नहीं, उस शिष्य को उस मार्ग से निकाल के उधर तक पहुंचाने का, मतलब जो स्कल्पचरर होता है वो पत्थर लेके चिजल और हैमर लेके वो आकार देता है, उसको मूर्ति बनाता है। तो जब हमारे साथ बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, वो प्रॉब्लम्स नहीं है, लॉर्ड एंड गुरु आर शेपिंग अस, लेट अस टेक इट दैट वे। तो ये पूरा शेप करने का काम गुरु करते हैं। तो दाशरथी को रामानुजाचार्य हंसे और बोले कि तुम्हें समझ में नहीं आया, चिंता मत करो, बहुत जल्दी तुम्हें समझा दूंगा और समझ में आ जाएगा, अभी आप आगे पढ़ते रहो। एंड दाशरथी वॉज एट पार एज अ स्कॉलर एज श्रीपाद रामानुजाचार्य, श्रीपाद रामानुजाचार्य गुरु थे और दाशरथी जो थे वो शिष्य थे, ऐसा है। अब
अब इनको हम इन दोनों को मठ में रखते हैं, श्रीरंगम में ही रखते हैं, अब थोड़ा बाहर आते हैं। श्रीपाद रामानुजाचार्य के गुरु थे महापूर्ण, और महापूर्ण की बेटी थी अतुलाई, उनका बेटी का नाम था अतुलाई। अतुलाई का शादी हुआ, वो अपने गांव मतलब ससुराल गई, ससुराल गई तो जो सैडिस्ट सासू माँ थी जनरली इंडियन कल्चर में ऐसा रहता है कि जो नई बहू आती है उसको फुल टॉर्चर सहना पड़ता है ना, जैसे कॉरपोरेट में न्यू कमर को बहुत काम करके उसको टेस्ट देने पड़ते हैं, वैसा बाद में वो टीम लीड बनता है, वैसे पहले जो बहू आती है उसको लोग ओ हमारी बहू कितनी अच्छी है, अब सारा बर्तन यही माजेगी तो सारा लोड आता है, तो अतुलाई पे सारा काम का लोड आ गया। और उसकी जो सासू माँ थी थोड़ी मतलब वो थी कि कम ऑन योर फादर इज महापूर्ण एंड ही इज गुरु ऑफ रामानुजा, तो व्हाई डोंट यू गेट सम सर्वेंट्स फ्रॉम द मठ। वो ये बोले कि तुम्हारे मठ में इतने लोग बैठे रहते तुम्हारे रामानुजाचार्य के, और तुम्हारे पापा महापूर्ण तो उसके गुरु हैं, छह गुरुओं में से गुरु हैं, तो हमको एक शिष्य यहाँ भेज दो बर्तन वर्तन माजने के लिए, घर का काम करने के लिए। और तब जो थी अतुलाई जो थी वो प्रेग्नेंट भी हुई थी, तो अब बोली अब तू नखरा करेगी कि नहीं मैं प्रेग्नेंट हूँ मैं काम नहीं करूँगी, ये सब नहीं चलेगा, जाओ नौकर लेके आओ जाओ अपने पापा से बात करो। फिर अतुलाई अपने घर गई, मैके गई, महापूर्ण से बात किया, तो महापूर्ण बोले देखो मैं मेरे शिष्य को ऐसे थोड़ी बोल सकता हूँ कि जाओ मेरे को एक शिष्य मेरे बेटी के लिए दो, तो तुम जाके बात कर सकती हो, मैं नहीं कर सकता। तो बोले ठीक है। तो अतुलाई गई, रामानुजाचार्य को प्रणाम किया, बोले ऐसे ऐसा है मेरी सासू माँ ऐसा बोल रही है तो उधर साइड में ही वो दाशरथी स्क्रिप्चर्स पढ़ रहे थे, तो रामानुजाचार्य ने कहा दाशरथी वो इनके यहाँ थोड़ा नौकर का सेवा है वो करके आओ जाओ। तो दाशरथी ने स्क्रिप्चर्स को फोल्ड किया, रैप करके रखा, और वो पढ़ाई लिखाई वाले वस्त्र तो सिंपल धोती कुर्ता को ऊपर से गमछा ले लिया, हाँ लेके चल गए, गमछा बांधा, माता जी को बोला चलिए मैं आपके साथ आ रहा हूँ। अब वो वहां से गए, याद रखना ही इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट स्कॉलर्स, और वो स्टडी करना ये सब उसका धर्म है। अब गुरु की आज्ञा में वो लेके चले गए माता जी के साथ। माता जी ने घर का काम बता दिया, ये हमारा किचन है, ये साफ रहना चाहिए सुबह सूर्योदय से पहले, ये सूर्यास्त के बाद ये, सूर्य के बीच में ये, उसमें ये, सारा समझा दिया। टू दैट एक्सटेंड कि दाशरथी कुएं में जाके पानी भी भर के लाते थे, कपड़ा भी धोते थे, खाना भी बनाते थे, और घर का पोछा ओछा करके उनको समय ही नहीं दे मिलता था, एक श्लोक रिवाइज करने का भी श्लोक करने टाइम नहीं मिलता था। और सैडिस्ट सासू माँ ने पूरा वसूल किया, घर साफ करवा लिया, वहां भी गंदा है, नो प्लीज वापिस धो, सब किया, कभी कभी धुले कपड़े जानबूझ के गंदा करके वापस दे दिया। दाशरथी ने सब किया, कभी कुछ नहीं बोला। उसके बाद ऐसा करते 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 ऑलमोस्ट 9 महीना हो गया, डिलीवरी हो गया, अतुलाई का बच्चा छोटा था, और फिर करते करते टाइम थोड़ा प्रोग्रेस हुआ, 1.5 साल हो गया अब। और रामानुजाचार्य को पूछ रहे थे दाशरथी कहाँ है, बोले नहीं वो एक सेवा में भेजा है, वो आएगा अब एक दिन क्या हुआ, वन फाइन डे को ही कुछ होता है, वन फाइन डे दाशरथी जो है और वो माताजी के साथ सब्जी लाने गया था, तो दो झोला सब्जी लेके वो जा रहा था, बाजार से आ रहा था घर जा रहा था, तो बीच में एक मंदिर था, तो जब रामानुजाचार्य प्रचार कर रहे थे दैट टाइम मायावादीज का बहुत बोलबाला था, मायावादीज आर दोज पीपल दोज हु क्लेम दैट गॉड इज ह्यूमन लाइक अस एंड देन दे वो भगवान को भी माया में डालते हैं, तो उनके अपने वर्जन बड़े सार्केस्टिक होते हैं, वो निराकारवादी होते हैं, दे डोंट एक्सेप्ट पर्सनलिज्म, तो वो भगवान का उपहास आकार रूप का उपहास भी उड़ाते हैं। तो उस दिन क्या हुआ, जो हमारी क्या नाम इनका अतुलाई थी, अतुलाई ने डिसाइड किया कि मैं आज प्रवचन सुनूंगी, तो प्रवचन में बैठी अतुलाई, और वहाँ एक मायावादी थे वो प्रवचन कर रहे थे, और क्योंकि किसी को ये पता ही नहीं था कि दाशरथी इज क्वालिफाइड टू हियर, तो उसको अंदर किसी ने बोला नहीं, बोले उनको लगा ये वर्कर है, यू नो ही जस्ट अ वर्कर, यू नो हु इज सब्जी वब्जी लाता है, पोछा पाछा करता है, पानी भरता है, इसको बाहर रखो, ऐसे भी इसको कुछ समझेगा नहीं, अंदर स्पेस खा लेगा। तो वो बाहर ही बैठा था, ये बेचारा कुछ बोला भी नहीं, हाँ चारों वेदों का ज्ञानी, चारों वेद कंठस्थ व्यक्ति को बाहर बिठा दिया, एंड दैट इज वेयर ह्यूमिलिटी कम्स, कि गुरु के आगे के लोग बैठ गए।
अब बैठे हो बाहर अपना सब्जी लेके, लेकिन आवाज तो आ रहा था क्योंकि इनका कान उसी में था। और यहाँ ये जो मायावादी है, इन्होंने कथा किया कि, और बोलते बोलते इन्होंने बोला, उपनिषद में वर्सेस हैं, वो बोला कि जो भगवान है, ये उपनिषद में है कि इनका जो चेहरा है ये बंदर के बैकसाइड की तरह लाल है। अब ये सार्कास्टिक रिमार्क था, बट एक वैष्णव को हर्ट होगा, लेकिन एक्चुअली उस वर्स का मीनिंग था कि बिंब फ्रूट की तरह लाल है, बट उस वर्ड को आप बंदर का बैकसाइड भी ट्रांसलेट कर सकते हो संस्कृत, यू नो ऐसे भी हो सकता है। अब ये गुस्सा हो गए, एकदम इनको रहा नहीं गया, हाउ कैन यू से लाइक दैट अबाउट माय लॉर्ड नारायण, इज मैग्निफिशेंट, इज मैग्नानिमस, कैसे आप ऐसा बोल सकते हो। मन में उनको बहुत गुस्सा आया और वो वहां से कमेंट्री किए जा रहा था, फिर इनको रहा नहीं गया, बोला महाराज आप क्या बोल रहे हैं, अब ऐसा मत बोलिए, भगवान नारायण ऐसे नहीं है आप जैसे बोल रहे हैं। तो वो गुस्सा हो गया, ये जो जो स्वामी जी थे मायावादी सन्यासी, बोलते हे तुम मुझे सिखाएगा, यू आर गोइंग टू टीच मी, हाँ बर्तन मांजने वाला, हाँ और आप अब ये दिन आ गए हैं, क्या कलयुग आ गया है कि तुम जैसे आदमी मुझे सिखा रहा है। तो वो फिर उनको समझ में आया कि अरे यहाँ तो बोले नहीं नहीं अब मैं क्लास नहीं दूंगा, अब क्लास ये देगा, ये बोलेगा और हम सुनेंगे, बोलो एक काम करो इस श्लोक के ऊपर तुम ही निरूपण करो। अच्छा उनको पता नहीं था ये कौन है, तो दाशरथी तो वैष्णव तो मौका चाहते, बस बोलने दो भगवान के बारे में चालू हो जाते। कल भी मैं पवई में गया, किसी ने बोला प्रभु जी हम 20 मिनट के लिए क्लास रखेंगे, मैंने 1.5 घंटा दे दिया। तो बोलता है नहीं प्रभु जी क्लास अच्छा था, बोला थैंक यू वेरी मच। भीम को बोलोगे 2 रोटी खाओ, वो तुम्हें भी खा जाएगा, भीम को देने वक्त ही पहला पूरा रोटी दो, वरना किसी और वाले को बुलाओ ना, तुम नकुल सहदेव को बुला लो, भीम को बुलाए तो वो तो अपना रोटी खा के जाएगा, किसी डिवोटी को बुलाओगे वो तो पूरा अपना हाथ मारेगा। हरे कृष्ण डिवोटी की यही पहचान है, उसको एक क्वेश्चन पूछो वो पूरा भगवद गीता सुनाता है, वो हरे कृष्ण डिवोटी। तो यहाँ पे दाशरथी को वो बोला अच्छा तुम बोलोगे, आपसे तुम इस उपनिषद को बताओ, और दाशरथी तो खुश हो गए कि मुझे भगवान के बारे में बोलने 1.5 साल बाद मौका मिला है। उन्होंने आंख बंद करके पूरा उपनिषद गाया, ओम चालू धड़ तन्नेजा दी तन्ना, और लोग देख रहे और वो बोलने लगे ये बिंब फ्रूट की तरह भगवान का चेहरा लाल है, उनके मुखमंडल में वो तेज है, ये ऐसा है वैसा है, वो सब लोग देखने लगे अरे ये तो महानारायण उपनिषद कोट कर रहा है, श्री सूक्त कोट कर रहा है, पुरुष सूक्त कोट कर रहा है, ये कौन है, वाह क्या तात्पर्य, क्या तात्पर्य, आतुला ही देख रहे थे ये कौन है, ये तो झाड़ू पोछा वाला भेजा था, ये कौन है, इसका इतना ज्ञान कहां से आया, 1.5 साल से तो कोई किताब भी हाथ में नहीं पकड़ा। तो बाद में उन्होंने सारा बोल देने उनको ध्यान में आया कि अरे आई डिस्क्लोज्ड माय आइडेंटिटी, मैंने मेरा स्कॉलरली चीज बाहर ला दिया। तो बाद में चुपचाप नीचे बैठ जाते, तो जो सन्यासी होते हैं ना वो उतर के उनको दंडवत को मारते, बोलते आई एम सॉरी तुमने मुझे सही मार्ग दिखाया, आज से तुम मेरे गुरु हो, ये बताओ तुम्हारी परंपरा क्या है। तब उधर से एक आदमी चिल्लाता है ए, मैंने इनको देखा था, रामानुजाचार्य के साथ रहते हैं, ये उनके शिष्य हैं, ये दाशरथी हैं। तो सबने उनको कंधे पे उठाया, और कंधे पे उठा के उनको क्या कहते हैं उसको ये क्या मतलब कंधे पे उठा के और उनको जल्लोश में वो करके उनका पांव धोया, सबने उनका पांव धो के पानी पिया, यू नो ये कल्चर होता है आजकल, पांव क्या हाथ से भी कोई खाता नहीं कोरोना के डर से, लेकिन तभी पांव धो के साधुओं के पांव अपने सर पे डालने धोना चाहिए, ये तरीका है। एक बार भक्ति सांसर से ठाकुर ने 7 साल की उम्र में ब्राह्मण वर्सेस वैष्णव का डिबेट जीता था, तभी सब ब्राह्मणों ने आके उनका पांव धो के पानी को उड़ाया था, ऐसा होता है। तो अब जो है ये दाशरथी एक्सपोज हो गए कि ये वो जो भी हैं। अब इधर क्या हुआ प्रॉब्लम कि अब अतुला ही देखने लगे कि मैंने ऐसे बड़े व्यक्ति से सेवा लिया, तो वो उनको साथ में लेके बोले आप यहाँ नहीं रह सकते। आज सभी ने सासू को डांटा, तुमने ऐसे बड़े व्यक्ति से कपड़ा धुलवाया, तुम नरक जाओगी, तुम्हारा तो पतन हो जाएगा। अब वो भी टेंशन में, अरे एक नौकर मिला तो वो भी एजुकेटेड भेज दिया। अब वो गए
और यू नो उसके बाद वहाँ गए और फिर दशरथी ने रामानुज को बोला, तो रामानुज ने कहा कि सर्वधर्मन परित्यज समझ में आया, बोले समझ में आ गया गुरुजी। सर्वधर्मन परित्यज क्या था यहाँ पे, दशरथी स्कॉलर धर्म का था, पढ़ना पढ़ाना उसका काम था, पर गुरु के आदेश में उन्होंने जाके जो सेवा बोला वो किया। सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, गुरु के आदेश का पालन किया। वैसे हम सब अलग अलग बैकग्राउंड से आते हैं, किसी श्री संप्रदाय के आचार्य ने जब मायापुर का मंदिर देखा तो उन्होंने कहा कि आप लोग इतना बड़ा बड़ा काम इसलिए कर पा रहे हो बिकॉज यू लव योर स्पिरिचुअल मास्टर, आप सब प्रभुपाद से प्रेम करते हैं इसलिए आप सब बहुत बड़ा काम कर पाते हैं। तो हम सब जो प्रभुपाद जी से प्रेम करते हैं, अपने रिस्पेक्टिव स्पिरिचुअल मास्टर से प्रेम करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे रिस्पेक्टिव स्पिरिचुअल मास्टर्स के लव को प्रभुपाद के लव से इंडिपेंडेंट नहीं समझना चाहिए। सर्विंग देम इज ऑल्सो सर्विंग प्रभुपाद, और प्रभुपाद के ऑर्डर्स को सर्व करोगे तो आपके स्पिरिचुअल मास्टर वैसे भी खुश हो जाएंगे। एंड सर्विंग देम बोथ यू आर सर्विंग कृष्णा, यू आर सर्विंग लॉर्ड चैतन्य। Wait a minute. हाँ वो क्या हो रहा है, मेरे को एक व्हाट्सएप पर आ गया था करेक्शन। तो ऐसा है कि हाँ वो क्या सारे शेड्यूल्स के बीच में हमें फंस गए, मेरा सर्वधर्म परित्यज्य उन्होंने भी। तो यस, तो सर्वधर्मान परित्यज्य ये यहाँ पे इस इंपोर्ट को इम्प्लाई करता है। दैट इज वाई अप्रोचिंग अ बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर इज अ प्रोसेस ऑफ नॉलेज। इन्फॉर्मेशन अपनी जगह है, शास्त्र अपनी जगह है, श्रीमद् भागवतम आपके पास है, गीता है, पर उसको पढ़ाने वाला एक व्यक्ति है। इसलिए तीन प्रकार के गुरु हैं, पथ प्रदर्शक गुरु, वन हू गाइड्स यू टू द राइट प्लेस, शिक्षा गुरु, वन हू टीचेस यू स्क्रिप्चर्स टेक्निकली, एंड थर्ड इज दीक्षा गुरु हू टेक्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डिलीवरिंग। ऑल थ्री आर इंपॉर्टेंट, आपको जिसने दिखाया उसको भी आप प्रणाम करिए बिकॉज लॉर्ड नारायण एम्पावर्ड हिम टू ब्रिंग यू टू हिम। सेकेंड जो शिक्षा गुरु हैं ये आपको शिक्षा देते हैं, सही गलत पाप पुण्य भक्ति अभक्ति अनुकूल प्रतिकूल इनका भेद आपको समझाते हैं, और उसके ऊपर होते हैं दीक्षा गुरु जो आपकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं। तो इनको अलग नहीं समझना चाहिए, दे आर ऑल कनेक्टेड, और ये सारे कनेक्टेड हैं, और कनेक्टेड होने के कारण ये आपको डिलीवर कर सकते। तो अब यहाँ एक क्वेश्चन आता है जो बहुत लोग पूछते हैं, कई बार ये ऋत्विक सिस्टम है, तो ऋत्विक सिस्टम के बारे में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं अप्रोचिंग स्पिरिचुअल मास्टर के चक्कर में। तो जनरली ऋत्विक कौन होते हैं, ऋत्विक का मतलब होता है ऑन बिहाफ, यानी प्रॉक्सी। प्रॉक्सी बोलते हैं जैसे आपको यज्ञ करना है लेकिन आप यज्ञ नहीं कर सकते, तो आपके बिहाफ में ब्राह्मण जो क्वालिफाइड है उसको आप अधिकार देते हैं और भगवान उनके हाथ से स्वीकार करते हैं, तो ऐसा होता है। तो अब प्रभुपाद क्या किए, प्रभुपाद जब इनिशिएशंस देते थे तो बहुत जगह नहीं जा पाते थे इन हिज फाइनल डेज, तो तभी ओल्ड थे और फिर ट्रैवलिंग करना मुश्किल था, तो वो रिस्पेक्टिव प्लेसेस पे वो किसी डिवोटी को बोलते थे कि तुम मेरे बिहाफ में वो सेरेमनी करो, और वो डिसाइपल्स जो है दे विल बी माय डिसाइपल्स ओनली बट यू आर लाइक द वन हु डिड इट ऑन माय बिहाफ। समटाइम्स लेट अस से अभी मैं समझो आपको क्लास दे रहा हूँ और पांच मिनट के लिए मैंने किसी को बोला कि आप बोलिए, तो ही इज जस्ट ऑन माय बिहाफ ट्राइंग टू एक्सप्रेस समथिंग एंड आई हैव अलाउड इट बाद में देन, बट आई एम देयर ऑन दिस प्लेस। तो अब क्या है कि प्रभुपाद ये तब कर सकते हैं जब प्रभुपाद इधर हैं। एक बार प्रभुपाद गए तो देन ही नेवर वॉन्टेड दिस बिकॉज उन्होंने कभी किसी स्क्रिप्चर में पूरे भागवतम में पूरे भगवदगीता में कहीं पर्सनली नहीं लिखा कि मेरे जाने के बाद ऐसा होता है, या किसी भी डिसाइपलिक उन्होंने क्लियर भगवद गीता में डिसाइपलिक सक्सेशन लिखा है। तो हम क्या करते हैं कि क्योंकि गुरु जो है वो हमें से ही कोई बनता है जिसको हम जानते हैं, तो हमें एक एनवी रहता है छोटा सा, है व्हाई ही व्हाई नॉट मी। तो वो क्या होता है उस एनवी के चक्कर में हम उसको गुरु नहीं मानते और फिर हम जो यहाँ पर्सनली नहीं है उनको गुरु मान के अपना ग्रेटनेस दिखाना चाहते, बट दैट इज नॉट ग्रेटनेस, दैट इज अ साइन ऑफ एनवी। तो अ पर्सन हुअर इज गुरु ही शुड बी हियर आइदर पथ प्रदर्शक शिक्षा और दीक्षा, वो यहाँ होना चाहिए और वो व्यक्ति है, पर्सनलिज्म है,
इम्पर्सनल नहीं है। इम्पर्सनली भगवान सपने में आके आपको दीक्षा देके जाए, ये है इट इज पॉसिबल, बट रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है, इट इज नॉट अ जेनरिक ट्रेंड, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर। तो हमको रेयरेस्ट ऑफ द रेयर को जेनरिक नहीं करना, वो रहेगा, भगवान दे सकते। लाइक तुकाराम महाराज को चैतन्य महाप्रभु ने सपने में आके दीक्षा दी, हाँ वो बोलते राघो चैतन्य बाबा चैतन्य, उन्होंने आके मुझे दीक्षा दिया, तो ठीक है, दैट इज अप टू नो, वो रेयरेस्ट केस होता है। बट जेनरिक केस में हमें स्पिरिचुअल मास्टर को अप्रोच करना है। हम अभी जब प्रभुपाद इस धरातल पे थे तभी भी उन्होंने बहुत सारे लोगों को रिजेक्ट किया कि नहीं आपको दीक्षा नहीं दूंगा। तो अगर आप डायरेक्ट कहेंगे कि मैं प्रभुपाद के डिसिपल हो गया, मैंने प्रभुपाद के डीटी को लेकर दीक्षा ले लिया, तो ऐसा नहीं चलेगा, दिस इज नॉट अ क्वालिफाइड थिंग। और अगर आप बोलोगे नहीं प्रभुपाद के जाने के बाद अब कोई प्योर डिवोटी नहीं बचा है, तो आप इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि प्रभुपाद ने एक भी प्योर डिवोटी नहीं बनाया है। इसका मतलब आप ये कह रहे हो कि प्रभुपाद भी क्वालिफाइड नहीं। व्हाट यू डोंट इवन नो दैट यू आर स्पीकिंग कि आपने प्रभुपाद को भी डिस्क्वालीफाई करने का काम कर रहे हैं। बोल तो जैसे पिताजी का बेटा होता है, फिर वो बेटा पिताजी बनते हैं, उसके बेटा होता है, ऐसा परंपरा चलता है। तो गुरु होते हैं, उनका डिसाइपल होता है, अब वो डिसाइपल प्योर डिवोटी है, पूरा प्योर डिवोटी है, आधा प्योर डिवोटी है, कनिष्ठ अधिकारी है, मध्यम अधिकारी है, वो आप क्यों जज कर रहे हो? क्योंकि अगर आप किसी उत्तम अधिकारी को जज कर सकते हो तो आप भी उत्तम अधिकारी होने चाहिए, तो फिर आप ही गुरु बन जाओ। तो कई बार लोग इस नो इस सिस्टम को प्रमोट करते हैं जो बेसिकली अननेचुरल है, और उसमें जो मर्सी वाला कंपोनेंट है, जो दिव्य ज्ञान जो लाइन में से आना चाहिए, वो कहीं ना कहीं मिसिंग हो जाता। तो दिस इज वन ऑफ द क्वालिटीज, आचार्य उपासनम, अप्रोचिंग स्पिरिचुअल मास्टर, शौचम, क्लीनलीनेस, प्रोसेस ऑफ नॉलेज में क्लीनलीनेस भी बहुत जरूरी है, इंटरनल क्लीनलीनेस और एक्सटर्नल क्लीनलीनेस। एक्सटर्नल मतलब यही साफ सुथरा, दिन में 3 बार नहाना, यू नो जो आपका क्लोथ्स है फ्रेश पहनना, यू नो मेकिंग श्योर दैट यू आर यू नो हेल्दी। और इंटरनल क्लीनलीनेस है व्हेन यू आर क्लींजिंग योर माइंड बाय चैंटिंग द होली नेम्स। अच्छे आचरण से आप अपने आप को नम्र बना रहे हो तो आप अंदर से क्लीन हो। वो वर्स है ना, ओम पवित्रो पवित्रो वा सर्ववास्तांगतो पिवाय स्मरेत पुंडरीकाक्ष सभायाभ्यंतरा सुचि श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु। जस्ट बाय रिमेम्बरिंग लॉर्ड विष्णु आप अंदर और बाहर दोनों शुद्ध हो जाते हो। सो रिमेम्बरेंस ऑफ विष्णु सो हाई। फिर आता है स्थैर्यम, स्थैर्यम इन स्टेडफास्टनेस, आपको स्थिर होकर इस पे काम करना, ये नहीं कि आज ये किया कल वो किया, नो बी फिक्स्ड इन स्पिरिचुअल रिजोल्यूशन। आत्मविनिग्रह सेल्फ कंट्रोल, अपने आप का इंद्रियों पे कंट्रोल होना। और ये एक टेक्निकल थिंग है, अगर आप क्या बोलते हैं उसको सेल्फ रियलाइज्ड नहीं है, यानी आत्म लेवल पे काम नहीं कर रहे हैं, या स्क्रिप्चर्स के ऑर्डर्स और स्पिरिचुअल मास्टर के ऑर्डर्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो क्या होता है, ऑलरेडी आप अपने माइंड और सेंसेस को का सुन रहे हैं, वो जहां लेके जा रहे वहां आप जा रहे हैं, तो आपको पुल करने वाले सेंसेस हो गए। और सेल्फ कंट्रोल का मतलब है आप सेंसेस को पुल कर रहे हैं, यानी पिज्जा आपको नचा रहा है कि आप पिज्जे को खा रहे हैं, इज अ क्वेश्चन। पिज्जा ने आपके जिब्बा को आगे खींचा कि आपके जिब्बा ने पिज्जा को खींचा, इट डिपेंड्स ऑन कंट्रोल। आप डिसाइड करते नहीं मैं 1/4 पिज्जा खाऊंगा, 1/4 बस उतना ही खाऊ, लेकिन अगर आपका सेंसेस कंट्रोल में है तो पूरा डाल दो। आपके तो यू डिसाइड व्हाट इज टू बी सीन व्हाट इज नॉट टू बी सीन, व्हाट इज टू बी टेकन व्हाट इज नॉट टू बी टेकन, व्हाट इज टू बी टच्ड व्हाट इज नॉट टू बी टच्ड, व्हाट इज टू बी स्मेल्ड व्हाट इज नॉट टू बी स्मेल्ड। तो इसका मतलब आप सेल्फ कंट्रोल में, अगर आप सेल्फ कंट्रोल में नहीं हो तो आपको खुद पता नहीं चल रहा है कहाँ यहाँ मनोरथे नासति धावतो भाई, मन के रथ पे भाग रहे हैं। तो स्पिरिचुअल लाइफ में एडवांस करना है, अरे मटीरियली भी सक्सेसफुल होना तो सेल्फ कंट्रोल होना बहुत जरूरी है। जो बच्चे आईएएस वगैरह करते हैं वो सुबह सुबह उठते हैं, दो ही प्रकार के बच्चे, अभी आईएएस इज इंडियन कंसेप्ट इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, नो तो नो यहाँ कोई भी इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के टॉप पोजिशन में जाना चाहता है, आईएएस ऑफिसर बनना चाहता है, तो उसका बेसिक 2 रिक्वायरमेंट है। फर्स्ट कि आइदर यू शुड बी गेटिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड स्टडिंग वेरी नाइसली ऑल द सब्जेक्ट्स, और सेकेंड है उसका ब्रेकअप होना चाहिए। अगर ब्रेकअप है तो देन उसको बहुत फास्ट से उसको तीव्रता ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, है ना,
अगर उसको किसी लड़की ने गेट आउट ऑफ माई लाइफ, तो उसको दुख जो होता है उस दुख से उसका पढ़ाई में और इंटेंसिटी बढ़ जाता है. सो दिस इज क्वालिफिकेशन. तो हमें इस संसार के चीजों से अगर किसी ने धक्का मार के निकाल दिया तो अच्छा है, अच्छा है. और सेकंड है कि हम मेहनत करें, ये दोनों होना चाहिए. मटेरियल किक्स एंड स्पिरिचुअल जो स्टेडफास्टनेस जो हमने देखा वो. तो इससे इसको बोलते हैं सेल्फ कंट्रोल. एक बार एक अच्छा स्टोरी है. एक बकरी था, बकरी मतलब गोट, शिप. तो ये जो शिप था, तो ये शिप क्या करता था, जब भी इसको घास दिखे, ग्रास, तो खाता था. तो राजा का एक स्पेशल बकरी रखा हुआ था. तो राजा ने चैलेंज किया कि अगर इस बकरी को कोई 7 दिन के लिए लेके जाए और इसको ट्रेन करके लाए और मैं इसको घास दूं और ये न खाए, तो मैं इसको आधा राज्य दे दूंगा. लेकिन अगर आपने ये चैलेंज स्वीकार किया लेकिन आप हार गए, तो आपको मृत्यु दंड होगा. 7-8 लोगों ने इसको चैलेंज को स्वीकार किया और 8 में से 7 लोग मर गए क्योंकि वो सक्सेसफुल नहीं हुए. अब जो 7-8वां था, इसका बारी आया. अभी बकरी तो लेके गया, टेंशन में था. तो एक बार वहां से साधु गुजर रहे थे. तो साधु बोले, क्या हुआ, तुम टेंशन में हो? बोले, हाँ मैं तो गलती कर दिया. बोले, क्या? अरे बोले, कैसा बकरी है, इसको पेट भर के भी घास खिलाओ तो भी जाके लास्ट घास का दाना खाते चबाते रहता है. और बहने ऐसे सा वो कॉम्पिटिशन है, अब मेरा डेथ है अगले 8 दिन के बाद, तो मेरा 7वें दिन तो डेथ हो जाएगा. तो बोले, कोई चिंता नहीं, मेरे पास बकरी भेज दो, कॉम्पिटिशन के टाइम ले जाना. वो भी सोचा कि चलो साधु लोग, कुछ डिवाइन इंटरवेंशन हो जाएगा, दे दिया. तो 7वें दिन वो बकरी लाके दे दिया. वो चला गया उधर कॉम्पिटिशन. उधर गया तो राजा ने उस बकरी को जो ऐसा घास दिखाया, वो घास देखते ही बकरी नहीं लूंगा, फिर उस घास को इधर दिया, दे ही नहीं रहे, खा ही नहीं रहे. राजा बोला, कैसे हो सकता है? राजा के पास भी आधा ही घंटा टाइम था. इवन राजा भी वो आधा ही घंटा कर सकता है. आधा घंटा वो बकरी रोने लगा, नहीं चाहिए घास. तो अब हार गया राजा, राजा हार गया. उसने आधा किंगडम दे दिया इसको. ये बोला, किंगडम छोड़ो, जान बची बाबा, मारा नहीं मुझे. वो जाके साधु को पाँव छूता है, बोले, तूने मेरा जान बचा लिया. तो राजा ने बोले, तूने क्या किया इसको, कैसे नहीं खा रही है? तो साहु बोला, महाराज मैं कुछ नहीं किया, ये साधु महात्मा मेरा जान बचा, नहीं तो आप तो मुझे मार देते. बोले, क्या हुआ? क्या साधु को पूछा, क्या किया? बोले, कुछ नहीं, ये बकरी को मैं लेके गया, इसको ऐसा घास दिखाया, तो ये घास के पास मुंह लेके गया, फाड़ करके एक बजाय, फिर इसने ऐसा देखा मेरी तरफ, फिर मैंने इसको घास दिखाया, फिर ये वापस करके आ गया यार. जो ही आ गया, फट, इसको पूरा 7 दिन 7 रात घास दिखा दिखा के मारा है. तो इसके माइंड में इम्प्रिंट हो गया, घास मतलब मार, इसलिए जब आपने घास दिखाए थे भाग रहा था. तो हमें भी हमारे सेंसेस को इतना धो धो के टेम करना है इन सब चीजों से, नहीं तो इसी में अटक जाएंगे. पर भक्ति में वो भी नहीं करना पड़ता, भक्ति बहुत आसान है. भक्ति करेंगे तो अपने आप सेंसेस जो प्यूरिफाई हो जाते हैं. तो ठीक है, अभी कोई क्वेश्चंस है तो हम ले सकते हैं. हमने 2-3 ही पॉइंट्स लिए. आत्मविनिग्रह, सेल्फ कंट्रोल तक लिया, ये फर्स्ट वर्स खत्म हुआ. कोई दिक्कत नहीं, प्रोसेस ऑफ नॉलेज बाकी सब आप लोग पढ़ ही सकते हैं. तो यस, हम 8:20 तक एक क्वेश्चन आंसर ले लेंगे 10 मिनट में. हाँ, फिर मेरा 8:30 को एक क्लास रहता है, इसलिए यस प्लीज. थैंक यू प्रभु जी. आई जस्ट टेक 1 मिनट. So I know that you have another class starting in another 10-15 minutes, your class starting. Yeah. So okay, devotees can please raise your questions. Let's go with the questions first. And I think our programs are pretty much standard, everybody knows that. Just the exceptional thing is that the program goes on every Wednesday, so please join next week as well. Next week also we have a wonderful program. His Holiness Devamrit Maharaj will be speaking on the same for you next week, so I request that you can join. All right, so let me just get Prabhuji's question answers. Me, raise the hands.
Oh, I think Prabhuji's signal is getting weaker now. Okay, I have the link for Prabhuji's class as well. Now he has shifted to Teams, Google Meets. So I'll post that also. He'll be starting this class in another 20 minutes. So those who wants to join, they can join there as well. And anybody has any question, please go ahead. Unmute yourself and go ahead. So looks like everybody is so much knowledgeable now that they're all set. So I appreciate your time, Prabhuji. It was a wonderful session. And before we lose, let me post the, where is the chat gone? Let me post the link for your session as well. I think there are a few questions. Prabhuji, just give me 1 second. Yes. The question is, who is more important, Siksha Guru or Diksha Guru? Both are equal. Chaitanya Charitamrita mentions the Siksha Guru and Diksha Guru, both are equal. Equal in the sense, obviously, Diksha Guru are very senior, and those devotees who are advanced and have spent more years and have a deeper realization. And Siksha Guru is one who, you know, like I'm teaching you. So in one sense, yes, I'm one of your Siksha Guru. Just in technical. Amog Lila, you hear Amog Lila, you hear Amarendra Prabhu, or you hear many other devotees, you know, who are there in your community. Then you have people around you, especially your temple president, your, you know, devotee, preacher devotees in the temple. So they teach you, they guide you. So they teach you scriptures. So they are like your Siksha Gurus. And then you have some people who personally guide you in your life in pretext to Krishna consciousness. Then they are also your Siksha Gurus. And wo jo Siksha Guru hai, they are in one sense equal to Diksha Guru. But you cannot say equal and not equal. In the sense, Diksha Guru has his own role to play. But yes, they have to be respected as Diksha Guru only. That is also what is mentioned in Chaitanya Charitamrita. Yeah. Another question on the same line is that some of the gurus are like very, very busy, so you don't get the personal association. You took an example that gurus, one of the more important thing is that they can personally train the disciple. So in that case, how are the disciples taken care of? I would rather see it other way around. The gurus have all time. It is just that a disciple in this Kali Yuga has to earn his own money and doesn't have time. Actually, one should, you know, take pause from the worldly life and go and stay with the spiritual master for a year. Serve him. Take his bag on his hand. Serve him personally. Hear from him regularly. Understand the intricacies of spiritual life. And then go back to your, again, material, you know, what your life and calculations. And then in separation of guru, serve his mission, and then you'll be running to meet him. You understand? So that is the difference. These days, students, I would rather say, I have no time. Teachers have time. if you know, but the whole point is, it is an unsolvable situation as of now. So yes, I will not say that gurus don't have time. And yes, if at all you are now stuck in a situation, or we are all in a situation where we don't have time, then what we can do is, at least we can talk to people who are of those maturity and whom we are confident and whom we are very comfortable with. We can talk to them. It does not mean that he has to be from your temple. He has to be from your zone or locality or nationality. He just has to be a good devotee, because scriptures say, bhaktat sanjayate bhakti. The bhakti comes from a bhakta, not sansthat bhakta jayate bhakti. The organization does not give you bhakti. Organizational can have its mission to distribute bhakti. And for even them to distribute bhakti, they need bhaktas. So organization is supposed to maintain bhaktas. And bhaktas are supposed to go and touch people, give them Krishna consciousness, come back. So sometimes the organization forget their goal and their service. And then the devotees are shattered. And then sometimes people consider organization to be more greater than a person.
So we already know impersonalism is not greater than personalism. So yes, we should never disregard, or you know, we should, every temple should always keep set of preachers, you know, respect them. You know, in Japan, the teachers are respected even after retirement. You know, mundane teachers. So we should always respect even spiritual teachers, you know, respect them, talk to them, you know, and allow them to preach in their style. We should not say, oh, this is the only style. No, there is variety. Krishna's creation means variety. Yes, that is how it should be. But yes, whatever happens as time proceeds will happen. Thank you, Prabhu. There is one last question, if it is okay. Yes, please, please. Okay, I want to eventually take shelter of a guru, but I feel I am not qualified to take shelter or ever will be. I don't want to commit apradh. What to do? See, Krishna says in chapter 18, verse 48, O Arjuna, every work, means duty, has its associated fault. Just like a brahmana, he does yajna. So there are many creatures or even things which microorganisms which die or whatever. So there is an by default error, dosha with every activity. A kshatriya, he protects people. While protecting people, he sometimes may kill an innocent man. He sometimes can kill an innocent man. So then yes, but for protection of large, this thing has to be done. A vaishya, he does business. So he cannot earn money if he does not speak lie. So speaking lie is a natural flaw along with business. So we cannot run away from the flaws. Only one person who is out of flaw is Krishna and Vishnu. We are not the ones. So we should not be fearful, oh my God, if I accept a devotee and then if I accept a guru, then I will have aparad, then I will go to hell. Forget all those. First have a guru. Okay. And then whatever flaws come, work on it. If at all you think you're offender, you know, try to see the good part of that devotee and see the bad part of the, if you try to see and fan the bad part, maybe it is dangerous. And you know, sometimes Krishna, and if you are still sincere and you are not able to give up to see the bad part, then Krishna will put you in that situation where that devotee was. And then you will realize, oh my God, what a challenge he had. You know, I still remember when I was a new devotee and one of my seniors, his dhoti kurta, in the kurta, there were yellow patches here and there, in the dhoti also. And I was new, you know, I had a new fresh dhoti kurta. So I came in to chant. And I said, hey, what is this senior devotee? Huh? He doesn't even know how one should be very clean. But this was in my mind, I didn't say it. I was like, I should tell him, you know, he should wash nicely, not good, doesn't look good. And very next day, you know, my father, he got some dhotis from somebody, as you know, like we go in India, they give dhoti as a whatever. So it was yellow colored, you know, means color, they give yellow color and give, if you're not yet married, they give you yellow color in our community. So they gave, father said, I heard you are wearing dhoti, you keep this dhoti, nobody wears here, you can keep. So then what I did, I said, wow, I got one more dhoti. So I washed all my clothes with that dhoti. And whatever white clothes I had, they also got yellow patches. And next day, I was also sitting in chanting with yellow patches. And then he came to me and said, hey, you did the same mistake. I said, yes. And then I realized, look, I was laughing at him yesterday in my mind. And Krishna taught me the lesson. So there are many such things, you know, we can narrate. But this is how it works. If at all you are sincere, then Krishna will also put you in that situation to teach you what was his problem. And then you can keep quiet. Oh, sorry, sorry, sorry. You know? So yes, we are all learning. I still remember when I was in my 12th standard. I don't know, those we have in Maharashtra, we have Varkari Zoo, play Mridanga and do Kirtan and go. I used to say, why they are doing all this? Yeah, this is all nonsense. We should go for science and all, you know, mentally. And what happened? Krishna said, oh, you should not say like this. Come here, I'll make you a devotee. He gave devotees to me and now I'm playing Mridanga on the streets. And somebody, some scientific guy is laughing on me. Now what can be done? So it is whatever. So we have to know that, yes, there are risks and there are challenges. But just because there are challenges everywhere. You go on the road, you drive your car, there are challenges. You don't drive a car, there are challenges. People have died out just touching the electric heater, earthquake, anywhere you die. Does not mean that you cannot live life. Now, flights, every year there is one crash. But the probability that it will be your plane, it depends. There are thousands of flights taking off from every airport.
and you know major airports and minor airports have at least dozens of flights. So if you integrate all of them, make a summation, if there are at least 1 million flights in a year, the probability is that one will crash. So out of 1 million flights, one will be yours, and the probability is very less. So yeah, you can still go by flight. So we have to learn to live by challenges. So when you want to accept a spiritual master, please do accept a spiritual master. Take the guidance, practically apply them, and chant Hare Krishna and be happy.